पुलिसों मार दिया हम लोग। हाँ, तो पहले भी थोड़ा बताइए, हाँ, यहाँ सेटिंग से भी काम हो जाए। वो तो जाना ही है, शोरूम का हर जगह सेटिंग हुआ है। हाँ, दो पैसा दे रहे हैं और सेटिंग सेटिंग हो हुई। जाए। ये हर जगह का नियम लगा, हाँ, क्या कि यहाँ कहीं भी चाहिए। कोई भी शोरूम में सही पैसा नहीं देता हाँ, लेबर का। यही क्या कि कंप्लेन। अपना ओटी निकालने के लिए खातिर ऐसा करता हाँ, है कि नहीं? अब आदमी ओटीए नहीं निकालेगा तो क्या फायदा। पूरा बाल खराब हो गया। कमेंट करो गैस, कमेंट करो कमेंट। चैन साफ होता है। देखते हैं आगे जाकर। हाँ, गाड़ी धुलवाता है इधर ही, इधर से जाना पड़ता है। आपको ले जाने की कोई ज़रूरत नहीं है, स्टाफ है, स्टाफ ले जाएगा, गाड़ी यहीं से धुलवाएगा। यस। हाँ, इधर से भी रोड निकलता है ऐसे करके। इधर बहुत कचरा हुआ है। अब लाइव सेशन हम बंद करने वाले हैं, वही बंद कर देंगे कुछ देर बाद। 3:30 तो हो गया है, 3:30, 2:30 हो रहा है, सॉरी, 2:30 हो रहा है। उसके बाद फिर 3 बजे तक बंद कर देंगे लाइव। उसके बाद गाड़ी में देखते हैं क्या क्या काम होता है, क्या क्या नहीं होता है। वही, हाँ, वहाँ पे लाइव सेशन नहीं करने बोल रहा था अभी मैनेजर। वही वर्कर से बात किए, बोलता है कि वीडियो नहीं बना सकते हैं। कोई भी शोरूम में नहीं बनाने के लिए देगा ना, ये लाइव लाइव कर रहे हैं या तो फिर वीडियो बना रहे हैं, नहीं देगा करने के लिए, क्योंकि आप लोग जान सकते हैं अपना कुछ रेपुटेशन रहता है।
ब्रेक करेंगे